સુરતમાં શ્રીજીના આગમન યાત્રાઓ આવી રહી છે ત્યારે ડિંડોલી ખાતે રુદ્ર ઓક ફેડરેશન દ્વારા ભવ્ય શોભાયાત્રા યોજાઇ હતી સુરતમાં આજે ગણેશ ચતુર્થીએ શ્રીજીના આગમન યાત્રાઓ આવી રહી છે ત્યારે સુરતના ડિંડોલી વિસ્તારમાં રુદ્ર ઓક ફેડરેશન ગ્રુપ દ્વારા દર વર્ષની જેમ આ વર્ષે પણ શ્રીજીની ભવ્ય શોભાયાત્રા યોજાઇ હતી રુદ્ર ઓક ફેડરેશન ગ્રુપના ત્રીસ થી પાંત્રીસ સભ્યો દ્વારા શ્રીજીની શોભાયાત્રાનું આયોજન કરાયું હતું જેમાં ડિંડોલી વિસ્તારમાં ડીજી અને ઢોલના તાલે શોભાયાત્રા નીકળી હતી તો આ શોભાયાત્રામાં સ્થાનિકોએ ભાગ લે ઉત્સવનો ઉજાગર કર્યો હતો તો આ મંડળ દ્વારા ગરીબોને મદદ પણ કરાતી હોવાનું જણાવ્યું હતું गणपति आगमन का, का आयोजन है मेरा नाम शुभम त्रिपाठी है हमारे ग्रुप का नाम रुद्र युवक फेडरेशन है और हम लोग 25 से 30 साल से हर साल इसी तरह एकदम उत्सव से गणेश जी का आगमन त्यौहार की तरह मनाते हैं और ये हमारा नवागाम डिंडोली सिविला नगर जो है वहाँ से हम लोग ये पूरा उत्सव का और हमारा पूरा आजू बाजू का जो भी एरिया पूरा अपना एकदम त्यौहार की तरह ये उत्सव हम मनाते हैं किस तरह से आयोजन किया गया है और किस तरह से लोगों में खुशी का माहौल देखे है। लोगों में खुशी आप तो देख ही रहे हो लो, लोगों में आप खुशी तो देख ही रहे हो और आप यहाँ पे जैसे आए हो तो बाप्पा के उच्चार और श्री राम के नाम से आपको ये आयोजन का तो पता चल गया होगा कि कैसे हमारे आज की युवा पीढ़ी में हमारे बाप्पा के लिए और हमारे सनातन धर्म के लिए कैसे अच्छी बातें और सोसाइटी भी हमारी बहुत अच्छा समर्थन देती है आपकी संस्था द्वारा कौन से कौन से काम किए जाते दिया हैं हमारी संस्था द्वारा जैसे कि गरीबों पर मंथ में एक बार से दो बार हम लोग गरीबों को खाना खिलाते हैं और हम लोग बहुत अच्छे अच्छे जैसे कि कोई भी सेवा भावी कार्य रहता है तो हमारा पूरा जो रुद्र युवक फेडरेशन है वो हर एक चीज़ों में बहुत अच्छे से भाग लेता है कोरोना जैसी भी बहुत बड़ी बड़ी, बड़ी समस्याओं से भी हमारे ग्रुप ने बहुत अच्छे से सबका सपोर्ट किया हुआ है तो जी आपका नाम और किस तरह से गणपति का मेरा नाम ने? चंदन है ये हमारा कम से कम पच्चीस तीस साल से ये कार्यक्रम हुआ जा रहा है जैसे कि हमारे छोटू भाई हुए अमर भाई हुए रवि भाई कम के हमारे बड़े बड़े ऐसे ये भैया किरण भैया करके ये सब हमको साथ देते हैं इसके लिए इतना सब बड़ा हो चुका है और बड़ा होगा आगे भी जाके इसमें ऐसा है कि सोसाइटी से लेके सब जैसे भी लोग हैं हमको बहुत साथ देते हमारे मंडल में कम से कम 25 से 30 जन जुड़े हुए हैं जैसे कि आप देख सकते हो संख्या देख के आप समझ सकते हो युवाओं को क्या मैसेज देना चाहूँगा युवाओं को यही मैसेज देना चाहूँगा कि जैसे सनातन धर्म के लिए अपना उत्साह रखे और जैसे गरीबों के लिए जैसा हमारा चलता है कि महीने में एक दो बार हमको जो दिया जाता है भंडारा भंडारा वो चल रहा है वो सब में साथ दिए बस यही चीज ब्यूरो रिपोर्ट एस नाइन न्यूज सूरत हमारी तमाम माहिती थी अपडेट रहो एस नाइन न्यूज साथ